Hey foodies, welcome to Amar's Kitchen. Today, very happily, I'm sharing with you all my family's secret recipe, and we call this recipe in my family as the energy shots of my family, which we take every day before bed. So, let's get started with our energy shots recipe. इस मिल्क मिक्सचर को बनाने के लिए हमने जो अपना मेन इंग्रेडिएंट लिया है उनमें से सबसे पहला और फर्स्ट मेन इंग्रेडिएंट है मखानास। मखानास आयुर्वेदिक टाइम से हमारे डाइट में है। ये एक ऐसा सुपर फूड है जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वेरी लो फैट, डाइटरी फाइबर, कैल्शियम, पोटेशियम एंड आयरन भी होता है। अगर हम मखानास का डेली इंटेक करें तो हमारा एजिंग प्रोसेस स्लो होता है, हमारे ब्लड प्रेशर पे भी चेक रखता है मखानास। इट्स अ वेरी गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम। अगर हम आप दूध नहीं पीते हैं then at least have 1 cup of makhanas every day. It's very beneficial for your kidneys. If you have a sleeping disorder, then have this milk every day before going to bed and see the difference in a week. Also, it helps on your diarrhea and constipation. यहाँ हमने मखानास को इस रेसिपी के लिए 1 टीस्पून देसी घी में रोस्ट किया है जब तक इनमें अच्छा सा क्रंच नहीं आ जाता। तब तक हम मखानास को रोस्ट करेंगे और ये टोटल प्रोसेस मखानास को रोस्ट करने की आपकी एटलीस्ट 5 मिनट्स लेगी। और इस क्वांटिटी के लिए मैंने यहाँ पर 4 कप्स मखानास लिए हैं एंड 1 टीएसपी देसी घी लिया है। मीडियम टू लो फ्लेम पे मखानास को रोस्ट करें। और 3 से 4 मिनट के बाद आप इन्हें क्रश करके देखें। अगर ये एकदम से क्रश हो जाएं तो इनमें क्रंच आ गया है एंड देन टर्न ऑफ योर गैस एंड लेट इट कूल डाउन। और हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट इस सीक्रेट रेसिपी के लिए है हमारे नट्स, और यहाँ मैंने यूज़ किए हैं वॉलनट्स एंड आलमंड्स। ये दोनों ही बहुत बेनिफिशियल हैं हमारी डेली रूटीन में अगर हम इनका डेली इंटेक करें। एंड हियर आई हैव लिस्टेड सम ऑफ द बेनिफिट्स ऑफ वॉलनट्स एंड आलमंड्स। अगर आपको ये सूट नहीं करते हैं या फिर एलर्जी है देन यू कैन स्किप ऑल्सो walnuts or almonds. That's totally up to you, but if you include them then you will see very good benefits. So इनको भी हम यहाँ पे ड्राई रोस्ट करेंगे। ये टोटल प्रोसेस इन्हें ड्राई रोस्ट करने की हमारी 2 to 3 मिनट्स लेगी। और इसी के साथ यहाँ मैंने ऐड किया है 1 टीस्पून फेनल सीड्स। फेनल सीड्स हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छे हैं और अगर हम इनका डेली इंटेक करें तो हमारा डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है। एंड ऑल्सो फेनल सीड डालने से आपके जो मिल्क है उसके फ्लेवर को भी बहुत इन्हेंस करेंगे। इन तीनों को ड्राई रोस्ट करें एंड लेट इट कूल डाउन। पोपी सीड्स और खसखस हमारी सीक्रेट रेसिपी का थर्ड मेन इंग्रेडिएंट। अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा, पोपी सीड्स एक्ट एज अ नेचुरल medicine and it is also very good
natural pain reliever. It is full of carbohydrates, protein, essential vitamins, dietary fiber, electrolytes. These seeds are very and extremely beneficial अगर आप अपनी daily food intake में इनका use करते हैं. It also helps you in preventing sleep disorder, improves your immunity. अगर आपको cold and cough है, रेगुलर 3 डेज़ तक आप पोपी सीड्स को मिल्क के साथ लें. रोज़ रात को सोने से पहले आपका ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाए. इस रेसिपी में यहाँ मैंने हाफ कप पोपी सीड्स को ड्राई रोस्ट किया है. आप इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे 5 to 6 मिनट्स के लिए अच्छा से ड्राई रोस्ट करें जब तक ये अपना कलर ना चेंज कर ले. रोस्ट किए हुए इंग्रेडिएंट्स का फाइन पाउडर बनाएं और 1 कप मिल्क के लिए 1 टेबलस्पून ये मिक्सचर यूज़ करें. अच्छे से मिल्क को बॉईल करें इस मिक्सचर के साथ और रोज़ रात को सोने से पहले इसे यूज़ करें, पिएं. अगर आपको मीठा पसंद है तो आप मीठे की जगह यहाँ शुगर की प्लेस के शक्कर या फिर मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं. ये ट्राइड एंड टेस्टेड रेसिपी बिल्कुल सेफ़ है आपके लिए और आप इसे रेगुलर 1 वीक तक यूज़ करें एंड यू विल सी द डिफरेंस इन योर बॉडी. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो और अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. Do like my videos, do share my video and please subscribe my channel. Thank you for watching. Stay safe and stay happy. Bye-bye.